जब क्लाइंट हमारे पास बहुत ज़्यादा दूर से आते हैं ना, तो हम यूजुअली उनको बोलते हैं कि आप अपने लोकल एरिया में ही सर्विस करवाना प्रेफर कीजिए। 2-4 पैनल पेंटिंग हो तो कोई इतना फर्क नहीं पड़ता है, पर अगर पूरी गाड़ी का मेजर रिस्टोरेशन जॉब है ना, तो होता क्या है, कितने भी दिल से कितने भी अच्छे से काम कर लो, 10 में से 2-3 केस में कभी ना कभी छोटे मोटे इश्यूज आ ही जाते हैं। पूरी गाड़ी बनाने के बाद अगर वो छोटे मोटे प्रॉब्लम्स हम सर्विस नहीं कर पाए तो कहीं पे हमारी रेपुटेशन भी हिट होती है और साथ ही साथ क्लाइंट का एक्सपीरियंस भी खराब होता है। सेकेंड हैंड गाड़ी जब हमारे पास ऐसी हो तो रिस्टोरेशन करना या उसको पेंट जॉब करना सेंस बनता है, क्योंकि अभी गवर्नमेंट लॉज बोलते हैं कि 15 साल के लिए आप गाड़ी जो है वो चला सकते हो। नई गाड़ी जो है वो प्रीटी मच बहुत ज्यादा महंगी है, मतलब स्कॉर्पियो की